जी अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी मेरे भाई। ये शौक करें जी, ये चेक कर लें जी। काले, लोकेशन लाहौर शहर, कार्गो आल पाकिस्तान। मेरे भाई आंखों का पार पल्ले का भाइयों को शौक करवाते हैं। चीज़ें ये बड़ी लाजवाब है, माशाल्लाह से शौक करें ज़रा इनकी। जी ब्रदर, ये आंख का शौक करें आप, ठीक है जी मेरे भाई। इनके पर देखें माशाल्लाह से, बगल देखें कितनी अच्छी है, पल्ले देखें कितने अच्छे हैं इनके। ब्रांड पीस हैं ये पंजे जी। जी ब्रदर, ये आंख का शौक करें जी आप, ठीक है जी। और मेरे भाई ये पर देखें, ये दुम है जी, और ये पंजे। जी ब्रदर, ये शौक करें जी। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। लोकेशन लाहौर शहर, कार्गो आल पाकिस्तान।